हेलो दोस्तों, कंप्यूटर वर्ल्ड चैनल में आपका स्वागत है। आज असेंबल करने जा रहा हूँ i5 का थर्ड जनरेशन 8 GB रैम 256 GB SSD के साथ असेंबल करने जा रहा हूँ। वीडियो पे बने रहें। जो भी इस चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें, जैसे कि कोई भी नया वीडियो आएगा आपको नोटिफिकेशन पहुँच जाए आपको। चलिए देरी नहीं करते हैं, आपको वीडियो दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं, ये रहा कैबिनेट। ये कैबिनेट पे इंस्टॉल होगा। ये आपका i5 का थर्ड जनरेशन प्रोसेसर है। ये मदरबोर्ड फ़ैन है। ये देखिए 256 GB का SSD लगेगा। इसमें दो चार चार के करके 8 GB का रैम लगेगा। ये मदरबोर्ड है 61 मदरबोर्ड, देख सकते हैं। चलिए अब इसको प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मदरबोर्ड को निकालते हैं। देख सकते हैं मदरबोर्ड के साथ एक पैनल और एक आपका साटा केबल निकलता है। इसको पहले खोल लें। ये देखिए, सबसे पहले आपको प्रोसेसर लगाना है। प्रोसेसर लगाने के लिए पहले इसका क्लिप खोल लें। इसके बाद आपका जो प्रोसेसर है उसको प्रोसेसर को पहले निकाल लें और उसको सही तरीके से इस पर बैठा दें। ये देखिए मैं बैठा रहा हूँ। जैसे i3 का ये थर्ड जनरेशन है, आपको दिखा दे रहा हूँ। अब ये देखिए, अब इसके बाद इसमें मदरबोर्ड फ़ैन लगाना है। फ़ैन को देख सकते हैं, इसमें पेस्टिंग के साथ फ़ैन है। ये कोई कोई फ़ैन में आपका पेस्टिंग नहीं होता, तो पहले आप पेस्ट डाल लें, थर्मल पेस्ट, जिससे कि कूलिंग रहे मदरबोर्ड और प्रोसेसर। देखिए इस पर क्लिप होता है, क्लिप को अच्छे तरीके से बैठा लें। इसका क्लिप लगाने के बाद इसको मदरबोर्ड से कनेक्ट कर दें। इसके बाद फिर इस पर आगे का प्रोसेस करते हैं। चलिए देखिए, ये मदरबोर्ड फ़ैन लग चुका है। अब रैम लें, रैम को भी लगा दें इसमें। देखिए मैं जैसे 4 का 2 लगा रहा हूँ, DDR3 रैम। देखिए एक लग चुका है, सामने से देख लें। एक और लगेगा। चलिए अब इसको टेस्ट करके दिखा देता हूँ। देखिए कौन सा प्लग किस में जाएगा। पहले SMPS का देखिए, यहाँ आपका पहले ये प्लग को डाल दें, पावर को, और एक जाएगा आपका मदरबोर्ड में पावर के लिए जाएगा। देखिए एक और जाएगा 12 वोल्ट का आपका, ये रहा, यहाँ पे जाएगा, देख सकते हैं आप लोग। चलिए अब टेस्ट करके दिखाता हूँ डिस्प्ले में आ रहा है या नहीं इसका पिक्चर। बस सेम आप जब कैबिनेट में डालिएगा तो इसी तरह कनेक्शन करना है, देख सकते हैं। चलिए मॉनिटर पर दिखा देता हूँ आपको लगा के मॉनिटर में। देखिए आ चुका है, डिस्प्ले आ चुका है, तो मेरा ओके है। अब इसको SMPS CPU में आपको
सीपी कैबिनेट में आपको इसको फिट करके दिखाता हूँ स्टेप बाय स्टेप। वीडियो पे पूरे बने रहें। जो भी इस चैनल पे नए हैं उस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें, क्योंकि कोई भी नया वीडियो आएगा आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और वीडियो को शेयर ज़रूर करें। कोई भी कन्फ्यूजन है, कुछ भी पूछना है, कमेंट पे आप ज़रूर पूछ सकते हैं। जहाँ तक हो सकेगा मैं आपको प्रयास करूँगा आपको समझाने की। कमेंट कर सकते हैं। देख सकते हैं मदरबोर्ड को पहले अच्छा से कनेक्ट कर लें सब तरह। उसके बाद एसएमपीएस पावर सप्लाई लगाएं।
ये देख सकते हैं, ये पूरा केबल वगैरह कनेक्ट हो चुका है। इसका फाइनल लुक देख सकते हैं आप। ये जितने वायर वगैरह बाहर निकले हुए हैं सबको एक जगह समेट के बांध दें। अब ये देखिए इसका फाइनल लुक। ये सीपीयू हो गया तैयार। अब इसका ढक्कन बंद कर देता हूँ। अब इसमें विंडोज़ 10 चढ़ाऊँगा। विंडोज़ चढ़ाने का भी प्रोसेस आप लोग देख सकते हैं। थोड़ा वीडियो लॉन्ग है पर आपको स्टेप बाय स्टेप सब समझ में आ जाएगा। बाकी कुछ भी परेशानी हो तो आप मैसेज कर सकते हैं, मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। देखिए इसका फाइनल लुक। चलिए इसमें विंडोज़ चढ़ाता हूँ। देखिए ये कंप्लीट हो चुका है विंडोज़ भी। अब कुछ मिनट पे ही ये कंप्लीट हो जाएगा। ये देखिए ऑलमोस्ट एयर कर लिख दिया है। अब ये देखिए आपका मेरा पूरा कंप्लीट हो चुका है। विंडोज़ भी देख सकते हैं, स्पीड वगैरह भी ठीक है इसका।
ये रहा 8 GB रैम के साथ i5 थर्ड जनरेशन फर्स्ट क्लास।